बारिश के मौसम में गले के दर्द होने जैसी समस्या सामने आती है। बारिश में सर्दी जुकाम होना भी आम बात है। इस मौसम में गले में खराश की समस्या बहुत सारे लोगों में हो जाती है। खट्टी या ठंडी चीज़ों को खाने से भी गले में खराश या फिर गला खराब हो जाता है। इस मौसम में खराश, गले में दर्द, खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां होना आम बात है। इनसे बचने के लिए कुछ घरेलू उपाय आपकी मदद कर सकते हैं। 1 कप पानी में 1 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर मिक्स कर उसमें शहद डालें और 1-2 कप पिएं। इससे आपकी खांसी और जलन की समस्या दूर होगी। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक गुण प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीने से गले की खराश कुछ ही दिनों में जड़ से खत्म हो जाती है और आप राहत महसूस करते हैं। लहसुन खाने से गले में जमा कफ बाहर निकल जाता है। इस देसी नुस्खे से टीबी रोग में भी राहत मिलती है। छोटे बच्चे की छाती में जमा कफ निकालने के लिए गाय के घी को बच्चे की छाती पर रगड़ें। इस उपाय से जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है। लौंग, तुलसी, अदरक और काली मिर्च को पानी में डालकर उबालें। इसके बाद इसमें चाय पत्ती डालकर चाय बनाएं। इस चाय को ही गर्म पिएं। ये भी गले के लिए बेहद लाभदायक उपाय है। कई बार गले के सूखने के कारण भी गले में इन्फेक्शन की शिकायत होती है। ऐसे में किसी बड़े बर्तन में गुनगुना पानी कर तौलिए से मुंह ढककर भाप लें। 1 कप पानी में 4 से 5 काली मिर्च व तुलसी की 5 पत्तियों को उबालकर काढ़ा बना लें और इस काढ़े को पिएं। ये रात को सोते समय पीने पर लाभ होगा। इसके अलावा भोजन में आप साधारण चीज़ें ही खाएं तो बेहतर होगा। पालक के पत्तों को पीसकर इसकी पट्टी बनाकर गले में बांधें और 15 से 20 मिनट तक इसे बांधे रखने के बाद खोल लें। इसके अलावा धनिया के दानों को पीसकर उसका पाउडर बनाएं और उसमें गुलाब जल मिलाकर गले पर लगाएं। नमक में पाए जाने वाले एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण गले की खराश को दूर करने में काफ़ी मदद करते हैं। ये मुंह और गले के बैक्टीरिया व वायरस को दूर करने के साथ गले की सूजन व खुरदुरेपन को खत्म करते हैं। इसके लिए गुनगुने पानी में नमक मिलाकर रोज़ 3 से 4 बार गरारे करने चाहिए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.